सो गाइस, ये मिल गया मुझे ये फास्टैग पेटीएम से। ये आपको पड़ जाएगा 500 समथिंग अराउंड। यहाँ पर तो लिखा नहीं है, 500 पड़ेगा आपको। तो चलिए इसको अनबॉक्स करते हैं, तो देखते हैं कैसे लगाएंगे इसको अपने स्क्रीन पे। ये कर दिया मैंने अनबॉक्स को, और इसके साथ कुछ मिला ये आपका इनवॉइस, जिसमें आपका फास्टैग का प्राइस है 100 रुपीज़ और आपका रहेगा बैलेंस इसमें 150 रुपीज़, और ये रिफंडेबल सिक्योरिटी डिपॉजिट 250 रुपीज़ का। और ये उसका ई-कॉम एक्सप्रेस डिलीवरी। तो कुछ ऐसा दिखता है फास्टैग पेटीएम का, ऐसे एनवलप में। आपको इसको थोड़ा खोल के देखते हैं इसको। बहुत उसका ग्लू बहुत हार्ड है भाई, जम कर पैकिंग किया है बंदे ने। तो ये आता है फास्टैग, आपको दिया दे। इसके अंदर क्या है, ये मिल जाता है आपका फास्टैग का बैच। ये जो आपको लगाना है यहाँ पर स्क्रीन पे, इस रियर व्यू मिरर के पीछे, बस इसके पीछे ही आपको लगाना है, यहीं पर। बस ऐसे ही इसको ऐसे पूरा स्ट्रेट, बस पीछे से 3M का स्टिकर निकालिए, बस चिपका दीजिए यहाँ पर। बस चिपकाने से पहले हम क्या करेंगे, इसको अपना साफ कर लेंगे। ये पुलिन पड़ा है बाहर, क्या कहते हैं, इसको थोड़ा साफ कर दीजिए। स्प्रे कहाँ जा रहा है बेटा, ये ना। तो बस क्लीन कर दीजिए इसको एक कॉटन कपड़े से, फिर चिपका दीजिए। ये लग गया अपना फास्टैग, ऐसे पूरा बीच में। थोड़ा टेढ़ा लगा भाई, छोड़ो रहने दो, बाहर से दिखाता हूँ कैसे लगता है। बाहर से कुछ ऐसा दिखता है आपको, फास्टैग लिखा हुआ उसके अंदर। जो छोटा सा चिप देख रहे हैं आप, जो बीच में है, वही वाला हो रिसीवर, उसको वही रिसीव करता है। डन। तो ये था आज का वीडियो आपके लिए फास्टैग के ऊपर।